बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। अब बाल इमरान खान के कोर्ट में आ गई है। चीफ साहब ने तो कह दिया कि सदके दिल से माफ़ी मांगें तो मसालिहत मुमकिन है। इससे पीटीआई के जो लोग हैं जो कि वाकई इमरान खान की रिहाई चाहते हैं, उन्होंने भी मशवरा यही भिजवाया है कि चीफ साहब की इस पेशकश के पर गौर किया जाए और माफ़ी जो है वो मांग ली जाए, पब्लिकली माफ़ी वो मांगें 9 मई की खास तौर पर, तो फिर आगे बात चल सकती है। सुहेल वड़ाइच साहब ने आज इसके ऊपर कॉलम भी लिख दिया, मशवरा भी दे डाला और मशवरा ये दिया कि जनाब तौबा कर लें, माफ़ी मांग लें और फिर आइंदा आम इंतखाबात का इंतज़ार करें और उसके लिए अभी से जद्दोजहद शुरू कर दें। अब देखें उसका क्या जवाब आता है। ये एक पैगाम है जो कि सीनियर सहाफ़ी के ज़रिए कॉलम में पहुंचाया गया, लेकिन जो इमरान खान को करीब से जानते हैं उनका ये कहना है कि इमरान खान के लिए माफ़ी मांगना कोई इशू नहीं, लेकिन वो इसको अपनी ज़ाती अना का मसला बनाकर बैठा है और वो हर चीज़ का मलबा जनरल आसिम मुनीर पर डाल रहा है और ख़ास तौर पर उसे गुस्सा है अपनी बेगम बुशरा बीबी को जेल में डालने का, और इसका इल्ज़ाम भी वो जनरल आसिम मुनीर को देता है। सूरत हाल उस वक्त बेहतर होगी जब ठंडे दिल से इमरान खान साहब ज़ातियात से हटकर सोचेंगे तो फिर कोई रास्ता निकल सकता है। लेकिन अगर वो इसी हटदर्मी पे कायम रहते हैं जिसका कि वो नजर आ रहा है, तो फिर मुश्किलात उनके लिए ख़त्म नहीं होंगी। और इस वक्त तक की जो सिचुएशन है उसमें तो इमरान खान नज़र नहीं आ रहा कि वो माफ़ी मांगेगा। हालांकि सुहेल वड़ाइच साहब ने यह भी लिखा, इमरान खान को मुखातब करके लिखा कि आप माजी में भी कई यू टर्न ले चुके हैं, तो ये एक कौम की बेहतरी और अपनी जमात की बेहतरी में ले रहे हैं। लेकिन खान साहब ये कहते हैं, और जो खान साहब का सोशल मीडिया है वो ख़ास तौर पर ये कहता है, जैसे ये कॉलम आया एहसासी मसालियत की बात की, सिद्क़े दिल से माफ़ी मांगने की बात की, तो यूथी मीडिया यूथी सोशल मीडिया, इंसाफी मीडिया, सोशल मीडिया भड़क पड़े। उन्होंने कहा ओ नहीं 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 नहीं, अच्छा ये वो लोग हैं जो चाहते हैं कि इमरान खान जेल में पड़ा रहे ताकि उनकी रोटियां लगी रहे, उनको व्यूज मिलते रहें और उनका जो चैनल है उसका चूरन बिकता रहे। कहते नहीं नहीं, खान साहब माफी नहीं मांगेंगे, माफी तो आर्मी चीफ को मांगनी है, माफी तो आर्मी चीफ को इमरान खान से मांगनी है और फिर इमरान खान उसको बाहर निकालना है, उसको इक़्तिदार की कुर्सी पे बैठाना है और फिर इमरान खान अपने कारकुनों से पूछ के फैसला करेगा जनरल आसिम का क्या करना है, फौज का क्या करना है। कि फौज को, हालांकि फौज के ये मिन्नत और तरले कर रहे हैं, उसके कदमों में बैठने को फिर तैयार है पहले की तरह। ये एक हकीकत है, बार बार हम कहते हैं, पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट की हमायत और मर्जी के बगैर ना कोई हुकूमत आ सकती है ना चल सकती है, सीधी सी बात। क्योंकि ये पंगे खुद करते हैं हमारे सियासतदान, उनको लेकर आते हैं ये कि आए जी हुकूमती मामलात में दखल अंदाजी करें, और खान साहब को तो एक जरा बराबर भी मौका नहीं जाने देंगे। अयाज सादिक साहब जो है कितनी मरतबा मुज़ाकरात की पेशकश कर चुके, और उस इंसान को उम्मीद अब भी है कि उसने वो पार्लिमानी कमेटी ख़त्म ही नहीं की जो मुज़ाकरात के लिए कायम की गई थी, जो कि सितंबर अक्टूबर में गुज़श्ता साल वो फिर बाद में आगे बढ़ सकी, उसको उन्होंने ख़त्म नहीं किया। बरकरार है कि शायद
صبح کا بلا شام کو گارا جائے، لیکن یہ بین بجاتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بین بجاتے ہیں کہ ہماری بین پہ اسٹیبلشمنٹ اپنا سانپ نکالے اور وہ ڈسنے والا سانپ نہ ہو، ہمیں وہ جناب ساتھ لے جائے اور ہمیں اقتدار کی کرسی پہ بٹھا دے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کو بیچ رہے ہیں، چورن کی طرح بیچ رہے ہیں، اور اپنے مقاصد کو حل کرنا چاہتے ہیں، جو اسٹیبلٹی نہیں چاہتے، استحکام نہیں چاہتے۔ ان کے عزائم بھی کچھ اور ہیں۔ یہ ہے سلسلہ۔ اب اس کا فیصلہ عمران خان کو کرنا چاہیے۔ 1.5 سال تو گزر گیا، پیچھے رہ گئے 3.5 سال۔ تو وہ سوچ لیں کہ وہ 3.5 سال بھی انہوں نے جیل میں گزارنے ہیں، یا باہر آ کر کوئی تعمیری سیاست کرنی ہے، کوئی خود کو بدلنا ہے۔ اس طرف کوئی سوچ کوئی نظر آتی ہے ان کی یا نہیں آتی، اس کا فیصلہ عمران خان کو ہی کرنا ہے۔ اور دوسری بڑی بات کہ صدر وزیر اعظم تبدیل نہیں ہو رہے، وہ آپشن ہی کر دیا۔ پتہ یہ چلا کہ ایک بااختیار وفاقی وزیر جس کو اسٹیبلشمنٹ کی بھی بڑی سپورٹ حاصل ہے اور وہ وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے تھے، ان کو بھی اب کہہ دیا گیا ہے کہ خاموش سسٹم کو چلنے دیں، اچھا جا رہا ہے، اور پنگے بازی نہ کریں۔ کیونکہ نون لیگ تک بھی یہ باتیں پہنچی تھیں، تو نون لیگ نے بھی پھر طاقتور حلقوں سے یہ کہا کہ بھائی جان، یہ وفاقی وزیر صاحب اپنی چادر سے بڑھ کر پاؤں پھیلا رہے ہیں، ان کو ذرا سمجھائیے اور ہمیں ہمارا قصور بتائیے۔ چاچو بڑی اچھی گورنمنٹ چلا رہے ہیں شہباز شریف صاحب۔ تو انہوں نے کہا طاقتور حلقوں نے کہ جناب ہم نے تو اس کو نہیں کہا، وہ تو ہمارا گھوڑا نہیں ہے اور ہمارا کوئی ایسا ارادہ بھی نہیں ہے، ہمیں آپ سے کوئی ایشو بھی نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جناب معاملہ تب آگے بگڑا جب پتہ چلا کہ یہ جو موصوف وفاقی وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، ان کے پیچھے پیپلز پارٹی کی ایک بااثر شخصیت تھی۔ کیونکہ جب سے یہ نہروں والا معاملہ، 18ویں ترمیم والا معاملہ، اس میں ترامیم والا معاملہ، SIFC والا معاملہ سامنے آیا، اس سے زرداری صاحب کچھ ناراض ہیں۔ تو انہوں نے وہ سیاسی چالیں چلتے ہیں نا جی، تو انہوں نے اس وزیر کو آگے کیا، کیونکہ وہ انہیں کے آشیرواد سے سینٹر بنے، پھر وزیر بنے۔ لیکن میاں صاحب جو مری میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے بھی پیغام بھجوایا طاقتور حلقوں کو، اور شہباز شریف کو بھی کہا کہ یا تو حکومت لینی نہیں تھی، اور اب اگر حکومت چلا رہے ہو تو اپنا کام پورا کریں، اس طرح مت کریں، اس کو ایسے نہ جانے دیں، اور یہ جو لوگ افواہیں پھیلا رہے ہیں ان کا منہ بند کرائیں۔ اسی وجہ سے پھر جب بڑے صاحب تک یہ پیغام پہنچا تو انہوں نے اس وزیر کو خاموشی اختیار کرنے کے لیے کہا، اور یہ بھی ساتھ کہہ دیا کہ جو تمہیں بھڑکا رہے ہیں، جو تمہیں اس لائن پہ لگا رہے ہیں، ان کو بھی ہمارا میسج پہنچا دو کہ اس وقت اچھا نہیں ہے کہ سسٹم کو ڈیریل کیا جائے اور کوئی نیا تجربہ کیا جائے۔ یہ بات پہنچا بھی دی گئی۔ اس کے بعد فی الحال خاموشی ہے۔ لیکن بعض اوقات خاموشی کسی بڑی طوفان کا پیش خیمہ بھی ثابت ہو جاتی ہے، اور پاکستان میں سیاست کے حالات کو بدلتے ہوئے کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا۔ آج ادھر کل ادھر کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ابھی تک سول اور عسکری قیادت کی باڈی لینگویج ہے وہ بڑی پازیٹیو ہے، اس میں کوئی رخنا نظر نہیں آ رہا، جو اس بات کا اشارہ ہے کہ ابھی تک تو راوی
चैन की चैन लिख रहा है। अब बात कर लें, क्योंकि ये बहुत बड़ा कुदरती सानहा है, आफत है, जिसका गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और सबसे बढ़कर खैबर पख्तूनख्वा को सामना है। स्वात, बुनेर, तिमरगरा, एबटाबाद समेत 8 अजला हैं जो कि सैलाब से बुरे तरीके से मुतासर हुए हैं, और वहाँ पे अब इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। अफवाज पाकिस्तान, फ्रंटियर कोर नॉर्थ, FWO, NHA समेत तमाम असासे मूव किए गए हैं। ये आप देख भी सकते हैं, कुछ तस्वीर हैं, कुछ वीडियोज़ हैं। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह हमारी फ़ौज के जो जवान हैं वो इंतहाई ख़तरनाक तरीन हालात में भी अपने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की मदद कर रहे हैं, उनको इस मुसीबत से, मसाइल से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। फ़ौज ने तो अपना एक दिन का राशन तकरीबन 600 टन वो तकसीम कर दिया, एक दिन की तनख्वाह मुतासरीन के लिए वक़फ़ कर दी। लेकिन तबाही, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला हमारी माफ़ी कबूल फरमाए, इस बारिश को ज़हमत नहीं रहमत बनाए। ये हमारे अमाल का भी नतीजा है, हम गुनाहगार लोग हैं, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं, क्योंकि गांव के गांव मिट गए, सफाई हस्ती से मिट गए। ये आप तस्वीर देखते रहे, साथ साथ चल रही हैं। पानी के अंदर पत्थर, बड़े बड़े पत्थर गिलगित बल्तिस्तान में पानी के साथ बहकर आ गए, लैंड स्लाइडिंग हो गई, बहुत से अफराद लापता हैं। जाँ बहक अफराद की तादाद तकरीबन 400 तक पहुंच गई है, जख्मी लातादाद है। ऐसे में छोड़ दें किस सूबे में किसकी हुकूमत है। वफाकी हुकूमत ने भी इमदादी सामान NDMA के जरिए भिजवाया, उधर PDMA के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। 3 अरब रुपए अली अमीन गंडापुर ने जारी कर दिए, 50 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए। जो लोग शहीद हुए हैं, जाँ बहक हुए हैं, उनकी मदद, पूरे घरों के घर, दुकानें, गाड़ियां, जानवर बह गए। अल्लाह माफ करे, वो मनाजर देखे नहीं जाते। अभी भी बारिशों का सिलसिला ये 21 अगस्त तक जारी रहना है, और हम सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले मुल्कों में शामिल हैं, जो कि माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से, मौसमियाती तब्दीलियों का हम शिकार हैं। लेकिन हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं, जो लोग हमारे भाई हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम भी, पंजाब भी इमदाद भिजवाए, सिंध भी भिजवाए, जितना कुछ कर सकते हैं उनके लिए करें। क्योंकि मैंने कहा ना कि बुनेर में तो सबसे ज़्यादा हादसे जो हैं बुनेर में हुई हैं, तकरीबन कोई 250 के करीब अफराद वहाँ पे जाँ बहक हो गए। उनके तो कई गांव ही सफाई हस्ती से मिट गए, नामो निशान मिट गया। लेकिन फौज फिर आई, नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। इस करदू जकरोड बागीचा के मकाम पर एक रोड बंद थी, गाड़ियां इधर रुकी हुई हैं, उधर रुकी हुई हैं, रावलपिंडी से रास्ता कट गया। हमारे NHA के, FWO के और फौज के जवानों ने, इंजीनियर्स कोर ने सिर्फ 18 घंटों में उस सड़क को खोला, मरम्मत की, ट्रैफिक बहाल की, और ये काम सिर्फ जिसमें कह रहा साथ साथ चल रहा है। इमदादी सामान बांटा, मदद की, पत्थर हटाए, आरजी पुल बनाए जा रहे हैं। तो ये एक कुदरती आफत है जिसका हमें सामना है। अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। पिंडी इस्लामाबाद में भी क्लाउड बरस्ट का खदशा ज़ाहिर किया गया है, सुबह बारिश हुई है। आप सब लोग भी घरों में ही रहें, एहतियात करें, बच्चों को भी घर में रखें, क्योंकि सूरत हाल बहुत ख़राब है।
नाला लई तकरीबन 11 फुट तक पानी उसमें चला गया। हमारे डैम्स भर चुके हैं, स्पिल वे खोलने पड़े। रावल डैम भर चुका है, स्पिल वे खोलने पड़े। तो ज़ाहिर है जब स्पिल वे खोलते हैं तो फिर पानी ज़्यादा आबादियों की तरफ फिर फैलता है, आता है। तो एक मुश्किल वक्त है। सब इख्तलाफ सियासी बुलाकर अपने भाइयों की मदद के लिए इकट्ठे हों। हुकूमत वक्त भी अपना फ़र्ज़ पूरा करे, मुतासरीन की मदद करे, ताकि उन तक जो है वो इमदादी सामान न सिर्फ पहुँचे बल्कि उनके घरों की तामीर भी हो, क्योंकि बहुत बड़ा चैलेंज है, सूबाई हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज है। ये सियासत होती रहेगी, चलता रहेगा ये सिलसिला, लेकिन इंसानी ज़िंदगी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। आप उसको बचाने की तरफ तवज्जो दें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मुसब्बिबुल असबाब है, रहीम व करीम है, फजल व करम करने वाला है, और वह अपने बंदे को मायूस कभी नहीं करता। पाकिस्तान जिंदाबाद।